नालायक दिन भर चारपाई तोड़ता रहता है। जा मेरे लिए बाजार से नोट छापने वाली एक मशीन ले आ। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे चैन से एक दिन भी बैठने नहीं देती। आज बाजार से सबसे बड़ी नोट छापने वाली मशीन लाऊंगा, मेरी माँ खुश हो जाएगी। वो डायनासोर, हट जा मेरे रास्ते से, नहीं तो तुझे जान से मार दूंगा, समझा? डायनासोर को तो मार दिया, अब मुझे नोट छापने वाली मशीन ढूंढना है। वो नोट छापने वाली मशीन, चल मेरे साथ, नहीं तो तुझे भी तोड़ डालूंगा, समझा? कदे जेल कदे बेल लागे माफिया। जल्दी बाहर आओ, आपके लिए नोट छापने वाली मशीन ले आया। अरे वाह बेटा, ये तो बहुत प्यारी मशीन है रे। चल इससे नोट निकालते हैं। ओ मशीन, चल नोट निकाल। अरे वाह बेटा, तू तो सच में मेरा जिगर का टुकड़ा निकला रे।